जिस समय द्वारकाधीश कन्हैया अगर दूल्हा बन के आएंगे तो लाशों के ढेर लगा दूंगा, खूनों की नदियां बहा दूंगा, जिसके सर पे सेहरा होगा उसकी मौत मेरे हाथों से होगी। और कहने लगा है कि मेरे सामने ओ बबुला और ये चाले नहीं चल पाएगी, अगर शादी पक्की होगी तो है तलवारें चल जाएगी। क्या कह रहे हो पिताजी? द्वारकाधीश कन्हैया अगर दूल्हा बन के आ गया तो लाशों के अंबार लगा दूंगा, खूनों की नदियां बहा दूंगा। ओए खड़े खड़े क्या देख रहे हो? मेरे सामने ओ बबुला ये चाले नहीं चल पाएगी, अगर शादी पक्की होगी तो है तलवारें चल जाएगी। वो पूरा लुच्चा चोर भाव है सोर बिरज में भारी, जन बन बन गाय चराई वे चोराई बबला सारी, जन बन बन गाय चराई रे चोराई बबला सारी। और बेटा बॉबी और उल्ली पारा जगी बजती बसुरिया, पल्ली पारी सखी लहराए, और ऐसे नीच के संग में करियो तो बबुला तेरी साथ नसाए। और मुट्ठी से मुट्ठी पनीरो बंगला में तो कौआए के बदन, और कृष्ण कन्हैया दूल्हा बन आवे, लाशन के कर दे अम्भारी। रुकम कहने लगा है पिताजी तुम चिंता न करो, हमने दूल्हा ढूंढ रखा है। बबुला करो फिक्रिया दूरी, सालों दुल्हा बनिया बे। बहुत सुंदर बेटा, बबुला करो फिक्रिया दूरी के सालों दुल्हा बनिया बे। और दूल्हा बनिया बे सालों
फूल दुल्हा सालों बन आवे। रुकुम कहने लगा पिताजी, उस ग्वाल कमार के साथ मैं अपनी बहन की सगाई नहीं करूंगा, और जिसके सर पे सेहरा होगा उसकी मौत मेरे हाथों से होगी। पिताजी क्या कह रहे हो? भीष्म चुप के चुप रह गए। रुकुम क्या कह रहे हो? ऐसा नहीं हो सकता। रुकुम कहने लगा पिताजी, जो हम कह रहे हैं वही होगा, वही। अरे भैया अब तो गजब हो गया। ये बात जब रुक्मिणी को पता चली तो रुक्मिणी रोवन लगी, रोई, कान लगी, भैया तुमने हमारे साथ बहुत बुरा किया है, तुम बहुत बुरा कर रहे हो। आज तक ऐसा दुनिया में भाओ। ए लड़की, हम कह रहे हैं तेरी सगाई हमारे साले शिशुपाल के साथ होगी। रुक्मिणी चुपका बैठ गई, काऊ से कछ नहीं बोली। एक दिन एक महात्मा जी और भगवान कन्हैया का गुणगान करते हुए आ रहे हैं कि ब्रज भूमि में हुआ है अवतार कन्हैया का, दीदार है जिन्हें दीदार कन्हैया का। जब रुक्मिणी ने ये शब्द सुना है तो भाई लेकर के आई, कान लगी, बाबा जी क्या भगवान का अवतार हो चुका है? बाबा जी कान लगे, हाँ भगवान का अवतार हो चुका है। उसी समय रुक्मिणी बोली कि इसका मतलब बहुत देर हो रही है। कि सोचने लगी रुक्मिणी मन में, नीरज कि सोचने लगी रुक्मिणी मन में, और जीवन दिन व्यर्थ हो रहे हैं। रुक्मिणी सोचने लगी बहुत देर हो रही है।